गाइस अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं कि सब लोग खैरियत से होंगे। तो अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। तो यार आज आप लोगों का भाई आपको 31 आज पता क्या है? आज 31/12/2024 यानी कि 2024 का आखिरी दिन। तो यार आज आप लोगों का भाई आप लोगों को आतिशबाजी जो रात को 12 बजे के बाद होती है वो दिखाएगा, ठीक है। और इसके अलावा जो भी लोग करते हैं रात को मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो गाइस अभी जी मैं अपने घर से निकलने लगा हूँ और आपको भी साथ साथ लेके चलते हैं। मैं आज जी निकलने लगा हूँ। तो मैंने बाइक अपनी बाहर निकाल ली है, आप लोग देख सकते हैं बाहर अभी तो अंधेरा है फुल। मैंने बाइक बाहर निकाल ली अपनी। अभी जी मैं निकलने लगा हूँ, साथ साथ आपको भी लेके चलते हैं। आप लोग देख सकते हैं अभी मैं इधर खड़ा हूँ, इधर तो कुछ भी नहीं हुआ था। ये आप लोग देख सकते हैं रश ही बहुत ज़्यादा है, इधर तो कुछ भी नहीं हुआ अभी तक। वो देखें ना, बस ये कुछ नहीं हुआ।